लाहौर से जो सलाब ज़दगान मुतासरीन के लिए सामान लाया गया था, अब ये छोटी गाड़ियों में मुंतकिल करके सलाब मुतासरीन तक इंशाल्लाह पहुंचाया जाएगा। ये आप देखें माशाल्लाह काफी गाड़ियां लोड हो चुकी हैं। तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लाहौर से जो राशन आया था सलाब मुतासरीन के लिए, अब ये छोटी गाड़ियों में मुंतकिल करके इंशाल्लाह जो मुतासरीन सलाब ज़दगान है उन तक पहुंचाया जाएगा। ये आपके सामने देखें गाड़ियां लोड हो रही हैं, काफी गाड़ियां लोड हो गई हैं माशाल्लाह। इंशाल्लाह ये थोड़ी देर तक सलाब मुतासरीन तक ये जो राशन है वो पहुंचाया जाएगा।